भाई हीरो की स्प्लेंडर थी ये का। कुछ दिनों पहले हमने इसका इंजन बनाया था, तो इसकी टैपिटों में से ज़रा साउंड आ रहा था, तो इसके टैपिट सेट करेंगे। पहले ये खोलना है, नीचे वाला खोलना है, खोल के फिर दिखाते हैं किस तरीके से एडजस्टिंग करनी है इसकी। इस तरीके की चाबी ले सकते इसको। मिलाने से पहले गाड़ी टॉप पे कर लेनी है भाई। ये देखिए, इसको 8-9 के पानी से दोनों की मदद से मिला लेना है इन्हें। साउंड करने देना ठीक। मिला के फिर दिखाता हूँ आपको, गाड़ी का साउंड सुनाता हूँ। तो मिला लिया था भाई टैपिट, ढक्कन टाइट कर दिया इसका। इंजन बनाने से पहले इसे ढक्कन को खोलकर ऑयल भी चेक कर लेना भाई। भाई इसके टैपिट वगैरह सब सेट कर लिए थे। जब भी आवाज़ शांत नहीं हो रही थी, आवाज़ शांत, अगर आपके साथ भी ऐसा केस हो जाए तो मैं दिखाता हूँ आपको क्या करना है। अब सुनिए आवाज़ पहले इसकी, आवाज़ सुनिए पहले इसकी। इसमें ये क्या हो रहा था, ये जो यहाँ पर नट होता है 8 नंबर वाला, ये यहाँ पर पुश रोड वाला, उसमें जो है ऑयल नहीं आ रहा था, तो उसे बोल्ट को खोलकर वापसी उसे बोल्ट को भाई वापसी खोल के लगा दिया। आवाज़ हो गई एकदम परफेक्ट। तो आप भी उसको 8 नंबर के बोल्ट को पूरा लूज करके फिर दोबारा टाइट करें, आवाज़ आपकी हो जाएगी साइड। ठीक।